नमस्कार जय जगन्नाथ आम एना पुरी समुद्र कूल अच्छु ये देखु आमर सफाई कर्मचारी केमती सब बटल है सब लेस कुरकुरे ये सब जिनस सब लोक मैंने खाईना पकई से सफा करें कौन सचेतन नागरिक होना आमर कर्तव्य ना आमर जेहेतु सरकार कर सब डस्टबिन सुविधा से आम न पकईकिना ये सबुआड़े देखते के अपरिष्कार सबुआड़े पूरा पड़ी सब प्रकार पॉलिथीन जी जहाँ खाइला सब ये पकईले आम समस्त दायित्व कर्तव्य अच्छी केवल से सफा करेंगे कहीं से जो आम समस्ते ही सफा करवा कथा आमर परिवेश को आम परिष्कार परिच्छन्न रखा आमर ही कर्तव्य दायित्व आम सब अन्य मानक दोष देवा जेटा सफा है अपरिष्कार है कहीं आम निजर ही दायित्व अच्छी आम मैंने परिष्कार परिच्छन्न रखा सफा सुतरा रखा आमर केते सुंदर समुद्र केते सुंदर परिवेश आम ही निजे दायित्व आमर अच्छी परिष्कार परिच्छन्न रखा आ धन्यवाद जहाँ समस्त ये सब कार्य कर सब बेले सफा सुतरा करें आम प्रशासन यही सब तत्पर रोचे से जो सब परिष्कार भी रोचे कि आम मैंने टी चेष्टा करवा डस्टबिन पकड़ा को ये अपरिष्कार न करवा सब ध्यान देवा उचित।